मुझे एक्चुअली बहुत ही ज़्यादा मुझे बहुत प्राउड फीलिंग होती है एक्चुअली जब मैं इसके साथ कुछ भी काम करती हूँ या आजकल अब मैं प्रमोशंस कर रही हूँ, क्योंकि मैंने इसको उस दिन से देखा है जब ही वॉज़ अ नोबडी. लिटरली वो सेट पे बैठ के वेट कर रहा था कि मेरा पहला शॉट कब आएगा, क्योंकि उस टाइम मैं शूट कर रही थी और ये वेट कर रहा था पूरी रात. एंड उस पहले शॉट से, जब इसने एक बाइक पे चला के एक पहला शॉट दिया था शहजादे, उस टाइम से लेके आज जब मैं देखती हूँ कि लड़कियाँ इसके पीछे पागल हो रही हैं और लोग इसके फैंस हैं, मुझे ऐसा लगता है जैसे मैंने कुछ किया. यू नो, आई फील सो प्राउड ऑफ हिम एज अ फ्रेंड. आई एम वेरी प्रोटेक्टिव ऑफ हिम. तो मुझे बहुत ही अमेजिंग फीलिंग होती है कि ये कहाँ से कहाँ आ गया है 6 साल में. एंड जैसे इसने कहा कि नथिंग चेंज्ड, एंड वो मेरे लिए पर्सनली बहुत ज़रूरी था कि स्पेशली एक लव स्टोरी शूट करते हुए वो कम्फर्ट होना चाहिए. आई शुड बी एबल टू से वट एवर आई वॉन्ट. आई थिंक देयर इज़ नोबडी हु अंडरस्टैंड्स मी बेटर देन अर्जुन. एंड हम दोनों का रिलेशनशिप ऐसा ही है, हम लोग ये सब फाइटिंग वाइटिंग ये सब करते हैं, बट वी रियली केयर फॉर ईच अदर. एंड हम लोग एक दूसरे के लिए बहुत प्रोटेक्टिव हैं. तो वो कभी नहीं चेंज हुआ, एंड वो बहुत आसानी से स्टारडम में चेंज हो जाता है, और मैंने खुद देखा है और मैंने सबके साथ काम किया ऑलमोस्ट. सो वो इसमें नहीं चेंज हुआ, एंड दैट्स ब्यूटिफुल. Well, that's true. And but also talking about the whole team and wonderful trailer that we have seen, Penn and Reliance Entertainment, these two companies have been associated. So Subhashish sir, how was your experience working with Jayanti Lal sir? What do you have to say about that? Okay, Arjun, can you please pass the mic? Subhashish, would you like to answer that? Actually, I think the whole thing is going in a correct flow. Let the question from the journalist. So anyway, since you have asked, I think we have a great experience working with both Penn and Bipul Bhai. As Bipul said, that I think our journey started from work, Namaste London thing is key. So almost like 8-9 things we have done together. Same with Jayanti Bhai, respect to all of them. And don't bother, I think the Janus are waiting to hear from the creative guys and the actors. And I think it's going to quite. Thank you. Yeah, thank you, sir. Hello, Mr. Shah, my question is for you. You've returned to direction after 8 years, yeah. And you've produced films in that gap. What kind of responsibility does that add to you as a director? And you make a lot of films on diaspora, Namaste London, London Dreams, and now Namaste England. So what is that thought that goes behind making diaspora? Directing after a gap obviously feels like your first film. मेरा गैप थोड़ा ज़्यादा ही हो गया. आई मीन माई गैप वॉज लिटल लॉन्गर देन आई एंटिसिपेटेड, बट आई एम हैप्पी बींग बैक डायरेक्टिंग. एंड आई एम ग्लैड दैट आई मेड दिस फिल्म एज द फर्स्ट फिल्म आफ्टर द गैप. लंडन, बिकॉज वेन आई स्टार्टेड सर्चिंग फॉर अ स्टोरी दैट आई वॉन्टेड टू डायरेक्ट, देर वॉज वन थॉट दैट स्टार्टेड दिस एंटायर जर्नी, दैट इफ अ गर्ल डिसाइड्स or she takes a decision in her life, will it be followed up by everybody or will there be objections? That started the thought process. And then I, with Suresh and Ritesh, we started developing this script, and it turned out to be the script that it is now. And when we were doing this script, we got into another thought that how far can you travel for your love? And how do you mix these two into a story? And when we wrote it, it just seemed so natural that it had to be Punjab and London. We also tried Canada, but somehow mentally I couldn't see Canada as part of the film. And so we went back to England, and that's how it became Namaste England. Punjab is one of the most beautiful places. One of the greatest tradition of love stories is in Punjab, whether it is Heer Ranjha or Sohini Mahiwal. When you are there, you feel like falling in love. It's such a wonderful place. And so is London, multicultural, free, and very, very beautiful. So that's why they became my choice for this film. Pariniti, hi, at your center. First of all, congratulations. Brilliant song. I can see the good choreography, of course. Arjun, very well done. Mera question aap teenon se hai. विपुल जी, परिणीति एंड अर्जुन, आप सब लोग इस इंडस्ट्री का हिस्सा हैं, और अगर इस इंडस्ट्री में कुछ भी हो रहा है तो हम आपसे वो क्वेश्चन पूछना चाहेंगे. जी, पूछो.
हाल ही में जो तनुश्री ने आरोप लगाए हैं, दत्ता ने आरोप लगाए हैं नाना पाटेकर पे, सिर्फ ये जानना चाहूँगी, आपने ट्वीट भी किया है परिणीति, आपने सपोर्ट भी किया है, क्या आपको लगता है ये एक मी टू मूवमेंट इंडिया स्टार्ट होने वाला है? क्या आपको लगता है और अदाकाराओं को सामने आकर के इस बारे में बात करनी चाहिए? आपका ओपिनियन, अर्जुन जी आपका एंड विपुल सर आपका। ऑनेस्टली आई रियली होप कि ये मी टू मूवमेंट का स्टार्ट नहीं है, क्योंकि इसका मतलब ये होगा कि ऐसी बहुत सारी स्टोरीज़ हैं एंड आई रियली होप ये फर्स्ट एंड लास्ट स्टोरी है, अगर ये सच है तो। सो आई रियली होप दिस इज़ नॉट द स्टार्ट। हैविंग सेड दैट, अगर कोई भी विक्टिम्स हैं, स्पेशली वुमेन इन दिस इंडस्ट्री, एक्ट्रेसेस, अगर किन्हीं के साथ भी ऐसा कुछ भी हुआ है, I said it in my tweet also, I want every woman out there to come out there and speak, because if they don't speak now, they will forever be suppressed. And personally, I've never gone through such an experience, but God forbid, agar ye mere saath hua hota, I would have never kept quiet. So which is why I don't think keeping quiet is the solution ever. This is something very serious that has happened to somebody. If it has happened, again, main bol rahi hu, if it has happened, I'm not taking sides because I wasn't there, so I don't know. But if it has happened, it is the worst thing that can happen to a woman. If we can't feel protected in our industry, in our country, then how can I live? How can I do anything? How can I work? So I hope this is all untrue. I hope this has not happened to her. But if it has, then we will all support her. Not only the women, I think all the men are also going to support her. And I really hope this is not the start of a big movement, because it will be terrible if there are more stories like this. I think meri do behne hain is industry mein, aur industry chhodiye, meri do behne yahan pe kaam kar rahi hai, meri aur teen behne bhi hain. As a human being who has sisters, as a human being, I would, in living in this country, I would want that any woman feels safe. अभी क्या है ना, ये शोर शराबे में, ये चर्चे में एक चीज़ मिस हो रही है कि हम देख रहे हैं कि फिल्म इंडस्ट्री है या ये है, ये सब जगह होता है, वो रियलिटी है। आज एक लड़की ने वो हिम्मत दिखाई है कि उसने चर्चा शुरू की है, एक सच्चाई लाने की कोशिश की, अगर वो सच्चाई है तो ज़रूर शी विल विन। वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट, वी हैव टू लर्न टू लिसन फर्स्ट। प्रॉब्लम क्या है ना, हम शोर शराबा चालू कर देते हैं, हम सुनते ही नहीं, तो लोगों को डर लगता है कि यार ये तो बात का पतंगड़ बन जाएगा। दैट गर्ल हैज़ कम आउट एंड स्पोकन अबाउट समथिंग दैट वाज सो that is so dreaded that you think a million times in this country before coming out and speaking about it. So she deserves to be heard before being judgmental, before taking sides, before pointing fingers, before making it a debate, before making it about will this be a movement, will we do that. You have to listen, you have to respect what has happened, you have to understand. Humko process karna padega, ye hum sab pe ungli uthai gayi hai, ye film industry pe nahi hai, aapke profession mein bhi hota hoga ye, par kisi ne aaj tak baat nahi ki, kyunki print mein aur media mein wo charcha nahi hoti. हिंदुस्तान के कोने कोने में ये इशू है। वी ऑल हैव टू इंट्रोस्पेक्ट एज ह्यूमन बींग्स, एज मैन वी हैव टू गिव इक्वालिटी टू वुमेन, वी हैव टू अलाउ अ सेफ वर्किंग एनवायरनमेंट। आई फील सो प्राउड इन दिस एनवायरनमेंट वेर आई सिट विद ऑल ऑफ यू ऑल, देयर आर मोर वुमेन देन मेन हियर ऑन अ डेली बेसिस व्हेन आई डील विद द मीडिया। हम जब सेट पे होते हैं, आज देयर आर असिस्टेंट्स हु आर गर्ल्स, आई फील सो हैप्पी देयर आर टेक्नीशियंस हु आर गर्ल्स, बट वी हैव टू क्रिएट दैट एनवायरनमेंट वेयर वी अलाउ दिस टू बी अ कंट्री वाइड सिचुएशन। यस, आवर इंडस्ट्री हैज हैड दिस मोमेंट and we need to introspect, there is no two ways about it. Hame sunna padega, samajhna padega, dhyan dena padega, and we have to make sure aisi kahani agar maujood hai, they should all feel safe to speak about it. But at the end of the day, we have to stop making noise about it for the wrong reasons. If we are making noise, we must make noise for the right reasons, and we all are part of a country and a community. So don't point fingers at anybody. We all need to make sure that we don't allow this to happen to anybody ever again, otherwise we are all failing on a daily basis. See, as far as this case is concerned, or any such case is concerned, I believe जब जिस इंसान को सच्चाई ना पता हो, उसे अपना ओपिनियन देना नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें दो लोग इन्वॉल्व हैं, और अगर आपका ओपिनियन गलत है तो आप किसी ना किसी इंसान के साथ नाइंसाफी कर रहे हो. What I feel is very important is that this should be investigated by cops on a very, very urgent basis. And once we realize what is right in this case, after that everybody has to stand up and follow up and make sure that the right justice is done to the person who has suffered, and it could be anybody. But before that,
मैंने कहीं कुछ सुना, मैंने कहीं कुछ पढ़ा, मैंने कहीं कुछ देखा और मैंने एक जजमेंट बना के कुछ बोल दिया, वो मुझे लगता है कि हम किसी ना किसी के साथ नाइंसाफी करेंगे और वो नहीं होनी चाहिए, बिकॉज इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू बिटवीन टू पीपल एंड हुमसोएवर इज रॉन्ग दैट कॉप्स मस्ट फाइंड आउट एंड वंस यू फाइंड आउट देन देर शुड बी नो स्टॉपिंग इन मेकिंग श्योर दैट द गिल्टी इज पनिश्ड वेरी वेरी सिवियरली. We'll have the last question for the evening. This will be the last question. तरह से सारे companies में sexual harassment को लेके एक policy बनी है. क्या हमारे film industry में ऐसी policy है? और अगर नहीं है तो क्या बननी चाहिए और क्या चीजें होनी चाहिए? आपको as a senior director और काफी time से आप हैं industry में, आपको क्या लगता है क्या steps होने चाहिए? देखिए, मैं हमेशा एक बात कहता हूँ कि film industry के अंदर दो industries हैं. एक वो इंडस्ट्री है जो जेन्युइन फिल्म मेकर्स, आर्टिस्ट, जेन्युइन टेक्नीशियन, इन सब की बनी हुई है, वहाँ पे ये इश्यूज नहीं होते. एक और इंडस्ट्री है जहाँ पे हर तरीके का स्कैम होता है और ये सारी वारदातें वहाँ होती हैं. इसीलिए आप कभी ये नहीं सुनते कि किसी बड़े फिल्म मेकर के साथ, कभी कभी कोई किस्सा कहीं भी हो सकता है, लेकिन आप अगर इतने सारे बड़े फिल्म मेकर ये सब कर रहे होते या एक्टर्स ये कर रहे होते तो फिर तो ये रोज छपता. तो इंडस्ट्री में भी एक जो जेन्युइन फिल्म मेकर्स, जेन्युइन लोगों की इंडस्ट्री है, वहाँ पे ये सब नहीं होता. जो स्कैमस्टर्स वाली इंडस्ट्री है उसको आप कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि वो कौन सी फिल्म कब बनाते हैं और कब रिलीज़ होती है ये किसी को पता भी नहीं होता. साल में 250 फिल्में रिलीज़ होती हैं, आपको 50-60-70 फिल्मों के ऊपर पता भी नहीं होगा कब कौन सी फिल्म आई और चली गई. अब वो एक अलग ही दुनिया है और वो दुनिया में कोई भी लड़की ना फंसे, ये हमारी प्रार्थना भी होती है और हम कोशिश भी करते हैं. इनफैक्ट कुछ टाइम पहले मुंबई मिरर में एक आर्टिकल भी आया था, जब हमारे जो को प्रोड्यूसर हैं आशीन शाह, उन्होंने ऐसा एक रैकेट देखा होते हुए और वो हम उन्होंने उनको पकड़ा, उनके पीछे दौड़े भी, सब कुछ हुआ था. तो जो हमारी इंडस्ट्री के अंदर लोग हैं, हम पूरी कोशिश करते हैं कि ये सब ना हो, बट जो दूसरा जो एक लेयर है उसको हम कुछ नहीं कर सकते. मेरा आखिरी सवाल है देवाशीष जी और जयंती भाई से. चूँकि ये प्रोड्यूसर होने के बावजूद क्रिएटिव एस्पेक्ट सारा इनके पास था, विपुल जी के पास, तो आप दोनों से मेरा सवाल है कि अगर आप यहाँ प्रोफेशनल फ्रंट में देखें तो इसे फिल्म बहुत अच्छी लग रही है, यूथ को पसंद आ रही है, जो इसके गाने वाने अच्छे लग रहे हैं और फिल्म वैसे भी बड़ी है, तो आप लोगों ने इसको कितने स्क्रीन के लिए सोचा है रिलीज के लिए? सो इन डोमेस्टिक वी इंडिया में हम लोग ऑलमोस्ट 1600 to 1700 प्रॉपर्टी, सो क्लोज टू आई थिंक इन माई माइंड एटलीस्ट एनीथिंग बिटवीन 2200 to 2500 स्क्रीन विल बी देयर. बट द फाइनल नंबर्स यू ओनली गेट 10 days before release or even 4-5 days before release when you finalize the showcasing with the multiplex. But anything between 2200 to 2500 screen in the domestic market will be there. Overseas market, I think Jayanti bhai will be better to say. I think Eros is releasing the film. Overseas Eros kar raha hai aur mere khayal se unhone 500 ka plan banaya hai kul mila ke. To matlab dono baju matlab achhi release hogi. इंडिया और ओवरसीज. थैंक यू मैम. आप थिएटर में जाएंगे देखने ना? हां, आपने थिएटर काउंट तो ले लिया, थिएटर में जाकर देखेंगे. ऑलराइट, थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर अराइविंग हियर टुडे एंड फॉर द प्रेस कॉन्फ्रेंस, एंड थैंक यू ऑल ऑफ यू. थैंक यू एंड अ वेरी वेरी गुड लक टू एवरीबॉडी एसोसिएटेड विद द मूवी. थैंक यू, थैंक यू. या वी विल नाउ हैव द फोटो सेशंस. थैंक यू एवरीवन.
टॉप फ्लोर बालकनी बालकनी हमारी रेपुटेशन खराब करो आठ नंबर ऑडियो सब केबल निकाल दे भाई सब केबल हाँ भाई विजय भाई मार दिए पैकअप ये क्या चल रहा है कटप्पा भाई कटप्पा ज्यादा कुछ बोल दिए क्या अरे भाई तुमने नहीं देखा क्या नाम है भाई कौन है कौन है खींच रहा है भाई भाई इधर चालू है ओ सुनिंदा हां बोल बेटा चलो बाय बाय नहीं नहीं तीन अच्छा भाई ना भाई अरे भाई उठा लो यार उठा भाई कितना छापेगा घर छोड़ेगा यही चलता है भाई यही चलता है अरे कितना फंसा है भाई अरे ले थैंक यू मोबाइल फोटो देते हैं आपका फोटो ले रहे उनका सोना चाहिए